दोस्तों नमस्ते, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस YouTube चैनल पर आप सभी का। मेरा YouTube चैनल है मित्रों हेल्थ केयर सॉल्यूशंस चैनल। सभी को मेरा जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको आयुर्वेद की एक और विशेष जानकारी देने की कोशिश करूँगा। मित्रों, इसके पहले एक वीडियो जो मैंने आपको बनाया था आपके लिए, उसमें मैंने आपको वात रोग, पित्त रोग, कफ रोग कितने कितने होते हैं उनकी संख्या के बारे में जानकारी दी थी। आज मैं आपको वात रोग, पित्त रोग, कफ रोग उनकी चिकित्सा किस प्रकार से, कितने सहज तरीके से, कितने सरल तरीके से की जा सकती है, इसके बारे में जानकारी देने की कोशिश करूँगा। मित्रों, टोटल वात रोग, कुल वात रोग आयुर्वेद शास्त्र में जिस प्रकार से वर्णन है 80 होते हैं। 80 प्रकार के वात रोग होते हैं। यदि उनकी चिकित्सा एक ही बार करनी पड़े सरलता से, तो हमें शुद्ध तेल का उपयोग करना चाहिए। शुद्ध तेल का मतलब मेरा यह है विदाउट रिफाइंड ऑयल। आजकल इस आधुनिक जीवन में रिफाइंड ऑयल बहुत ज़्यादा फैल रहा है, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। उसका इस्तेमाल हम ना करें, हमें शुद्ध तेल का उपयोग करना है। फ़िल्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल किया जा सकता है। फ़िल्टर्ड का मतलब होता है छना हुआ तेल। तो शुद्ध कच्ची घानी का तेल, मेरा यह मतलब है, उसका हम इस्तेमाल करेंगे तो 80 प्रकार के वात रोग हमसे दूर चले जाएंगे, या होंगे तो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। तो एक बात तो यह हुई। दूसरी बात मित्रों, पित्त रोग कुल 40 प्रकार के होते हैं। उनकी यदि चिकित्सा किसी सरलता से की जाए, सहज तरीके से की जाए, तो उसका एक ही उपाय है शुद्ध देशी घी, अर्थात देशी गाय का जो दूध होता है मित्रों, उससे जो तैयार घी होता है उसे शुद्ध देशी घी कहा जा सकता है। और यदि हम इसका इस्तेमाल करेंगे तो पित्त रोग दूर हो सकते हैं या फिर दूर किए जा सकते हैं। अब बारी आती है कफ रोग की। मित्रों, कुल कफ रोग 28 प्रकार के होते हैं। इन 28 प्रकार के रोगों को यदि दूर करना हो तो हमें देशी गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए। देशी गुड़ का मतलब मेरा यह है प्राकृतिक रूप से तैयार किया गया गुड़, जिसमें कोई सा भी केमिकल उपयोग ना किया गया हो, अर्थात गहरे कलर का गुड़। वाइट कलर के गुड़ की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। गहरे कलर का गुड़, ब्लैक कलर का गुड़, ब्राउन कलर का गुड़, जिसका रंग गहरा हो, उस गुड़ का हम इस्तेमाल करें तो कफ रोग बिल्कुल दूर किए जा सकते हैं। तो मित्रों, मैंने आपको 3 तरीके बताए। ये 3 तरीके हमारे भारत देश में एक ऋषि हुए थे, ऋषि वाघभट्ट जी। आज से करीब 3500 वर्ष पूर्व उन्होंने, उनकी एक पुस्तक है, उसमें 7000 सूत्र दिए। उन 7000 सूत्रों में से ये 3 सूत्र आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। इन 3 सूत्रों की मैंने आपको जानकारी दी। पहले सूत्र की जानकारी फिर से दे देता हूँ। यदि हमको वात रोगों की चिकित्सा करनी पड़े तो शुद्ध तेल का इस्तेमाल करें विदाउट रिफाइंड ऑयल। दूसरा, यदि हमें पित्त रोगों की चिकित्सा करनी पड़ जाए तो शुद्ध देशी घी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। और यदि हमें कफ रोगों की चिकित्सा करनी पड़े तो मित्रों देशी गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये जो 148 प्रकार के कुल रोग हैं, वात रोग 80, पित्त रोग 40, कफ रोग 28, यदि इनकी टोटल की जाए तो मित्रों 148 आती है। इन 148 प्रकार के रोगों की चिकित्सा इन 3 प्रकार की चीज़ों से हम आसानी से, सरलता से कर सकते हैं, बड़ी आसानी से कर सकते हैं। वात रोगों की चिकित्सा शुद्ध तेल से, पित्त रोगों की चिकित्सा शुद्ध देशी घी से, और कफ रोगों की चिकित्सा देशी गुड़ से। तो मित्रों, आज की ये जानकारी आपको किस प्रकार लगी, ज़रूर से शेयर करिए, लाइक करिए, और मेरे इस हेल्थ केयर सॉल्यूशंस चैनल को सब्सक्राइब करना कभी ना भूलें। मित्रों, अंत में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा, जय श्री कृष्ण, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत।